आप अपने फ़ोन में कोई भी एयरबड्स या कोई भी नेक बैंड आप कनेक्ट कर रखे हैं, कोई भी ब्लूटूथ आप कनेक्ट कर रखे हैं, उसमें आपको एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ पे एक स्पीकर में आवाज़ ही नहीं आ रही है, एक में आ रही है, ठीक है, या फिर एक में थोड़ी आ रही है, एक में बहुत ज़्यादा आ रही है। अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है नेक बैंड या फिर एयरबड्स या फिर कोई भी आपके पास स्पीकर है उसमें आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है, तो इसे आपको कैसे ठीक करना है इस वीडियो के अंदर मैं आपको यहाँ पे 100% सॉल्यूशन देने वाला हूँ। तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपको पूरा देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन में इस तरीके से होम पेज पे आ जाइए। सबसे पहले फर्स्ट आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे, अब आपको ये नीचे की तरफ चलना है, तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखनी है एक्सेसिबिलिटी की, इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो हो रहा होगा हियरिंग करके, ठीक है, इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको देखना है म्यूट ऑल साउंड, ये यहाँ चालू तो नहीं है, तो आपको सिंपल से इसे बंद कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा मोनो ऑडियो, अगर आपका यही चालू है तो इसे भी आप यहाँ से इस तरीके से बंद कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको देखना है, एक ऑप्शन होता है लेफ्ट या राइट साउंड बैलेंस, तो यहाँ पे कनेक्टेड ऑडियो फोन स्पीकर, तो यहाँ पे आपको देखना है कहीं आपने इस तरीके से इसे छेड़छाड़ तो नहीं कर दिया है। अगर इस तरीके से है तो आप यहाँ बीच वाले ऑप्शन पे टिक कर दीजिए इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आपको सिंपल से बैक होना है इस तरीके से। उसके बाद आप यहाँ इस तरीके से जो भी आपके एयरबड्स हैं वो आप इस तरीके से इसमें कर दीजिए, और उसके बाद आप इसे चार्ज पे लगाइए सबसे पहले, ठीक है। चार्ज पे लगाइए, नेक बैंड है तो नेक बैंड आप चार्ज पे लगा दीजिए। चार्ज करने के बाद अब आपको देखो क्या करना है, आपको सिंपल से अपनी फ़ोन की सेटिंग में फिर से जाना है, और यहाँ पे आपको सर्च करना है रीसेट ऑल, तो यहाँ पे आपको रीसेट ऑल की सेटिंग दिख जाएगी, इसी पे आपको क्लिक करना है। किसी किसी फ़ोन के अंदर रीसेट ऑल करके नहीं होती है, रीसेट वाईफाई, मोबाइल नेटवर्क, ब्लूटूथ, इस तरीके से हो सकता है। तो सिंपल से आपको इस पर क्लिक करना है और इसे आपको सिंपल से रीसेट कर देना है, ठीक है। इससे कुछ भी आपका डिलीट नहीं होगा, आप सोचें कि आपका डाटा डिलीट हो जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद आपको इस तरीके से बैक आना है और आपको फिर से सेटिंग पे ही क्लिक करना है, और यहाँ पे आपको जाना है ऐप्स के अंदर, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके शो सिस्टम ऐप पे आपको क्लिक कर देना है। सैमसंग का फ़ोन है तो आपको यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है इस तरीके से, और यहाँ पे आपको शो सिस्टम ऐप्स पे क्लिक करना है और ओके आपको कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ सर्च करना है ब्लूटूथ, इस तरीके से आपको देखने मिल जाएगा, इसी पे आपको क्लिक करना है। स्टोरेज पे आपको क्लिक करना है, क्लियर कैच और क्लियर डाटा कर दीजिए, ठीक है। फोर्स स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है तो फोर्स स्टॉप कर दीजिए। उसका तो आपको सिंपल से बैक होना है। अब आप अपने फ़ोन का जो नोटिफिकेशन पैनल है उसे आप इस तरीके से नीचे करेंगे, और आप यहाँ ब्लूटूथ पे दबा के रखिए, उसका डिटेल पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से खुल जाएगा। अगर इस तरीके से नहीं आ रहा है तो आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाइए, और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है ब्लूटूथ, तो आपको इस तरीके से देखने मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपल से इसे ऑन कर देना है। जैसे आप ऑन करेंगे, अब यहाँ पे आपको अपना एयरबड्स है उसे इस तरीके से स्पीकर्स में से निकाल लेने हैं, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ इसका नेम शो हो जाएगा, सिंपल से आपको उस पर क्लिक करना है, और ये पेयरिंग होगा, आपको वेट करना है, पेयर आपको कर लेना है इस तरीके से, और आप देखेंगे आपका स्पीकर कनेक्ट हो जाएगा, और यहाँ पे जो वॉइस है दोनों स्पीकर में आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सेटिंग के आइकन पे क्लिक करके और यहाँ पे सेव भी कर दीजिए, आ रहा है तो। और उसके बाद आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे इस तरीके से सारी चीज़ आ जाती हैं, यहाँ पे कनेक्टेड हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपका जो स्पीकर है एक वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे किसी शॉप पे आपको दिखाना पड़ेगा।